हेलो गाइस, आज है ये मेरा पहला व्लॉग। तो गाइस आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ मेरी गाड़ियों का कलेक्शन। तो गाइस मैं आपको दिखाता हूँ, तो ये है मेरी गाड़ियों का कलेक्शन। ये है मेरी मॉन्स्टर ट्रक। और गाइस आपको ऐसे अच्छे व्लॉग मिलेंगे। और गाइस मेरे बाबा आ रहे हैं तो मेरे लिए फरारी लाएंगे। तो गाइस मैं आपको टेस्ट भी करके दिखाऊंगा और गाइस मैं आपको वो दिखाऊंगा भी उसका लुक कैसा है। तो मिलते हैं अनदर व्लॉग में। सी यू, टाटा, बाय।